देखिए, इसके अंदर हम जो बैटरी देते हैं उसमें दो तरीके का। मैं बैटरी जरा देखना चाहूंगा, कहाँ आपने लगाई, थोड़ा सा इशारा करके मुझे आप बता दें। तो सर हमें दिखाने वाले हैं कि इसमें बैटरी कहाँ लगी है। सर बताइए। ये जो आप देख रहे हैं ये लिथियम बैटरी है। हाँ। और ये ट्रैक्टर को लगभग 5 से 6 घंटे चलने की क्षमता प्रदान करती है। और इसके अंदर दो तरह की चार्जिंग आती है। इसको आप फास्ट चार्जिंग से भी चार्ज कर सकते हैं और ओवरनाइट चार्जिंग से भी जा सकते हैं। तो लगभग 3 घंटे के समय में ये पूरी तरह चार्ज हो जाएगी फास्ट चार्जिंग के थ्रू, और 7 से 8 घंटे में स्लो चार्जिंग के थ्रू चार्ज हो जाएगी। तो अगर आप रात को इसको चार्जिंग पे लगा के छोड़ दें